नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप एक ऐसा कीबोर्ड देख रहे हैं जिसकी प्राइसिंग 1000 रुपए के नीचे हो, सेमी मैकेनिकल होगा तो भी चलेगा, लेकिन उसका फील एकदम मैकेनिकल वाला होना चाहिए और उसमें अलग अलग तरह की बैकलाइट भी होनी चाहिए, गेमिंग कीबोर्ड हो और उसकी प्राइसिंग बहुत कम हो और बिल्ड क्वालिटी बहुत बेहतरीन हो, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं रेड गियर की तरफ से आने वाला ब्लेज 7 कलर वेरिएंट। तो मेरे पास ये है रेड गियर का एक बॉक्स और इसमें ब्लेज 7 कलर वेरिएंट वाला कीबोर्ड है। तो इस वीडियो में हम इस कीबोर्ड को अनबॉक्स करके देखेंगे और फील करेंगे कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है और क्या कुछ इसमें फीचर दिए गए हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, मिलते हैं आपको वीडियो में। तो ये है हमारे पास रेड गियर ब्लेज का बॉक्स और इसकी जो पैकेजिंग मुझे रिसीव हुई है वो इसी तरीके से रिसीव हुई है। तो ये एक मैं इसको डाउन पॉइंट काउंट करूँगा कि रेड गियर वालों ने इसको ज़रा भी पैकेजिंग पे ध्यान नहीं दिया। इन्होंने जस्ट यहाँ पर एक अमेज़ॉन की ये टैप पाउच वो लगा दी थी सो दैट कि कोई भी इसको खोल ना पाए, और इन्होंने कोई एक्स्ट्रा पैकेजिंग नहीं दी थी। तो सबसे पहले हम यहाँ से इस सील को हटाते हैं और कीबोर्ड को बाहर लेके देखते हैं कि कैसा ये कीबोर्ड है। बॉक्स में सबसे पहले आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कीबोर्ड। इसको हम पहले निकाल के साइड में रखते हैं और इसके अलावा हमें मिलता है ये एक रेड गियर का स्टिकर, और इसके अलावा बॉक्स में कुछ भी नहीं मिलता है। इनवॉइस जो है वो आपका इसी बॉक्स के ऊपर सेलो टेप से चिपकाया हुआ आपको मिलेगा। तो चलिए अब इस कीबोर्ड को हम कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद देखते हैं कि इसका बिल्ड वगैरह कैसा है। तो अगर पहले हम बिल्ड की बात कर लेते हैं, बिल्ड की बात करें तो ये बैक साइड हमारा प्लास्टिक है और ये हमारे इसके एक्सटेंशन है इसको ऊपर करने के लिए, हाइट एडजस्टमेंट के लिए। और ये वाली जो सीट है ये मेटल की है, ये यहाँ तक वापस आई हुई है और ऐसे मतलब दिखने में एकदम मैकेनिकल जैसा फील हो रहा है। चलो इसको एक बार कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद देखते हैं कि कैसा ये कीबोर्ड है। ओके, सो अच्छा, अब ये कीबोर्ड हमारा कनेक्ट हो चुका है और कनेक्ट होने के बाद इसमें हमें ये इसमें आपको अगर ये कलर चेंज करना है तो इसके लिए आपको फंक्शन की और ये स्क्रॉल लॉक वाला बटन दबाना होगा। तो इसमें आपके ये कलर है जो चेंज होंगे, ब्लू, रेड, ग्रीन, पर्पल, येलो, वाइट, इस तरीके से आपके इसमें इससे कलर चेंज हो गए। और अगर आप इस लाइट को कम ज़्यादा करना चाहते हो तो आपको फंक्शन की प्लस पेज अप बढ़ाने के लिए और पेज डाउन कम करने के लिए, इस तरीके से आप इस बैकलाइट को कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद आपको एक इसमें विंडो लॉक की का ऑप्शन भी मिलता है। फंक्शन प्लस विंडो की दबाओगे तो ये लॉक हो जाएगा और ये लाइट आपकी ब्लिंक होने लग जाएगी। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हो और ये आपकी कैप्स लॉक की लाइटिंग। उसके बाद आप देखोगे तो इसमें ना ये जो ब्लू लाइट्स हैं ये थोड़ी हार्श मतलब तेज़ हैं, आपकी आंखों को चुभ सकती हैं, लेकिन नॉर्मली अगर आपके रूम में लाइटिंग अच्छी है तो आपको ये फील नहीं होगी। और अब हम एक बार इसको टाइपिंग करके टाइपिंग का कुछ एक्सपीरियंस करते हैं कि इसकी टाइपिंग कैसी है। तो मैं आपको साथ ही साथ इसका साउंड भी सुना देता हूँ। तो आप देखोगे कि इसमें जो साउंड टाइपिंग का आता है वो लगभग सिमिलर टू मैकेनिकल कीबोर्ड है। एकदम प्योर मैकेनिकल वाला तो नहीं आएगा, लेकिन हाँ सिमिलर टू मैकेनिकल है। और जो टाइपिंग का फील है वो भी ऐसे मतलब काफ़ी इजी है, ऐसे सही लग रहा है, लाइक मैकेनिकल टाइप ही लग रहा है कि ऐसा नहीं कि आपको नॉर्मल जो कन्वेंशनल आपके कीबोर्ड होते हैं वैसा वाला फील आ रहा हो, नहीं वैसा नहीं है। ये काफ़ी मतलब ऐसे अच्छा फील करवा रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इसमें बात करूं एक डिसएडवांटेज की, तो वो ये है कि इसमें ये जो आपका नंबर जो लिखे हैं इन्होंने, तो ये ना किसी पैंट से लिखे हुए नहीं है, ये बैकलाइट है ऑब्वियसली। तो इसमें ना ये बहुत लाइट शो हो रहे हैं, मतलब ऐसे अगर आप थोड़ा सा पीछे होकर देखोगे तो आपको नंबर ऐसे प्रॉपरली दिखेंगे नहीं, ठीक है। तो ये एक इसमें मेरे को थोड़ा डिसएडवांटेज लग रहा है। और
इसका कहीं कहीं जैसे अगर आप फिनिशिंग भी देखोगे तो जैसे ये 9 है और ये यहाँ पर ये @ है, तो ये प्रॉपर उतना मतलब अच्छा नहीं है, एक मतलब हल्का हल्का सा ऐसा है। इस पर थोड़ा सा अगर और ध्यान देते तो ठीक रहता। अगर इसको जैसे मैं इसको बंद कर देता हूँ, लाइट को अगर कम कर देता हूँ, तो अब ये विजिबल भी नहीं है। इस पर जो नंबर लिखे हैं, अगर ये इसकी मैं लाइट बंद रखता हूँ तो ये विजिबल नहीं है। तो अगर आपको RGB के साथ यूज़ नहीं करना है तो आप इसको कंसिडर मत करें, क्योंकि ये फिर आपको विजिबल नहीं रहेंगे नंबर्स अच्छे से, ठीक है। तो इसको आप RGB के साथ यूज़ करने वाले हैं तभी लें, अदरवाइज़ आप इसको कंसिडर ना करें। और कुछ जैसे कलर्स हैं तो उन कलर्स में ये बहुत ही कम विजिबल है। जैसे अगर आप देखोगे तो अभी वाइट में, और उसके बाद आपका ब्लू में भी इतना अच्छा विजिबल नहीं है, रेड में अच्छा खासा विजिबल है, ग्रीन में भी अच्छा खासा विजिबल है। तो इस तरीके से कुछ कलर में ये आपके नंबरिंग जो है ये विजिबल नहीं है। और ख़ास करके जो फंक्शन कीज़ हैं, ये इनका थोड़ा भी वो जो अंदर से ये प्रिंट इन्होंने निकाला है बैकलाइट के लिए, वो अच्छा नहीं है। मतलब थोड़ा सा है ना, इस पे काम किया जा सकता था। बाकी जो मेटल की क्वालिटी है वो तो बहुत सही है। यहाँ पर आपको स्क्रू से इस मेटल शीट को नीचे वाली जो बॉडी है उस पर फिक्स किया गया है। तो बिल्ड अगर आप देखोगे तो बहुत सही बिल्ड है। आपकी जो केबल मिलती है वो भी ब्रेडेड केबल है, साथ में कैपेसिटर भी है। तो अब मैं प्राइजिंग की बात करता हूँ। तो प्राइजिंग जो मुझे ये मिला है 799 का, और इसकी जो रेगुलर प्राइस हैं वो 1199 के आसपास ऐसे फ्लिपकार्ट और अमेजन दोनों पर फ्लैक्चुएट करती रहती है। तो अगर ये कीबोर्ड आपको 800 रुपये तक या 900 रुपये तक मिल रही है तो आप इसको ले लो, बहुत अच्छी कीबोर्ड है। वैसे कोई कभी दिक्कत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो मैंने इसमें बताया एक विजिबिलिटी वाला इशू है, इसको छोड़ के कोई इशू नहीं है। कीबोर्ड बहुत अच्छी चल रही है, मैं लास्ट 2 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, बहुत मस्त चल रही है, ठीक है। तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। आई होप कि अगर इस वीडियो से आपकी कोई हेल्प हुई है या वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक करेंगे, और जो भी आपकी क्वेरी कोई अगर है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।